दोस्तों रोहित भाई तो कुछ ज्यादा ही खतरनाक ड्राइवर निकले। क्या हुआ, जब एक बार रोहित भाई अपने बाइक से स्टंट कर रहे थे, तभी रोहित भाई ने स्टंट करते ही अपनी बाइक अपने दोस्त के ऊपर गिरा दी। फिर उनके दोस्त को चोट लगने से बाल बाल बच जाते हैं। मैं आपको वीडियो क्लिप ही दिखा देता हूँ, लेकिन उसे देखने से पहले अगर आज भी आप नीशू भाई को मिस करते हो और रोहित भाई को सपोर्ट करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों ये रहे वो वीडियो। बस चीज दिखाया मिठी है।